दोस्तों बात करते हैं एम्ब्रोडिल एलेक्स सिरप के बारे में। इस सिरप का यूज मुख्य रूप से मलगम वाली खांसी के लिए करते हैं। ये कॉम्बिनेशन दवा होती है। इसके अंदर लियोसल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गुआफेंसिन आता है। दोस्तों ये सिरप नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमे हुए मलगम को पतला करती है, जिससे वो आसानी से बाहर आ सकता है। इसके मैन्युफैक्चर की बात करें तो इसे एरिस्टो फार्मा द्वारा बनाया जाता है। तो दोस्तों ऐसे ही दवाएं संबंधित छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।